हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने टेक्नो स्पार्क गो 2024 एंड्रॉइड मोबाइल फोन में आप अपने मोबाइल फोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना क्या है। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फोन को रीस्टार्ट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा ये वाला, इसमें आपको रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ही होता है, हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है फोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन का स्टेटस बार ये ओपन करना है। इसमें अगर आपका मोबाइल फोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो साइलेंट मोड से फोन को हटा के रखना है। और देखिए, आपका मोबाइल फोन का अगर ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ अगर कनेक्टेड होगा तो इससे आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है, तो आपको अपने फोन के ब्लूटूथ को भी बंद करके रखना है। और अगर आपके मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो एयरप्लेन मोड को भी आपको बंद करके रखना है। ये जो मैंने आपको 3 सेटिंग बताई ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर आपकी चालू रहती है तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती, तो आपको इन्हें 3 सेटिंग को बंद करके रखना है। आपको इन्हें तभी चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है। ठीक है, अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का आपको ना सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। ठीक है, इसके लिए आपको मोबाइल फोन का सबसे पहले तो इंटरनेट आपको चालू करना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको इस सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। आपको जो है इस वाले पेज पे ऑनलाइन अपडेट पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में कंटिन्यू पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पर अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके मोबाइल फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है ना, होता क्या है कि मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण भी मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको मोबाइल फोन के स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगाना है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं और मोबाइल फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है स्पीकर को। ठीक है ना, अब देखिए अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको है ना अपने मोबाइल फोन को रीसेट कर देना है। देखिए, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज बिल्कुल नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको ये रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने से आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर नहीं होती है तो आपको करना क्या है, देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं ना, वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए। ठीक है।